skibidi dop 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 yes. चले ओए भाई इधर आ। क्या मौसम है ये बारिश का, तुम आ जाओ बाहर। हो गया क्या हो गया क्या हो गया? ओए होए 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 अल्लाह अकबर अल्लाह। यार बारिश तो हो गई यार, बारिश में नहाने का मजा भी तो आए ना। क्यों भाई? ऐसी है ना मेरा सन, क्या हाल चाल है ब्रो? ठीक ठाक, तबीयत ठीक। बारिश हो रही है तो बारिश में इंसान नहाए तो ही मजा आता है। बारिश कभी कि नहीं आता, ऐसी है कि नहीं? अब लेकिन बारिश वाली क्योंकि मजा नहीं आया नहाने का। कोई नहीं, बारिश भी तेज होगी तो उसके लिए आप पहले बुला लेते हैं। वही क्या करे बादल, ओ हो बादल ऊपर है ही नहीं तो बारिश। अल्लाह अकबर, अल्लाह पाक का मौजूदा है, नहीं तो और क्या है भाई। अब दानिया को जाते दानिया आता है उसको बैठ ना बारिश में नहाते हैं फिर। दानिया उसको मिल गई है, अब गाड़ी में जाकर ये बैठ गया, बाहर नहीं है, बाहर आए यार। पानी में नहाए थोड़ी देर बारिश में यार। चाचू चला जी ब्रांड। तू आना, क्यों नहीं आना? नहाता कोई गल नहीं यार, बारिश की रहमत से बारिश से नहा क्या तुझे मैंने कहा रात को व्लॉग बनाया, रात को व्लॉग नहीं बनाया। कड़े दाने हां वे यार दाने बने ने यार, मुंह सारे थोड़े थोड़े मुंह तो सारे आहा हैगा बस। आहा ही हैगा ना विच पानी विच आ यार, बारिश हो रही है इतना मजेदार। एक मिनट अपने दाने के नहीं इधर आई, 1 2 3 मता दाना तेरा भरया है बेटा। ये स्वैग होता है उधर, क्या पता है चॉकलेट घर पता से नहाते हैं बारिश। लास्ट फैसला नहीं आना, लास्ट है। ओए बारिश बहुत ठंडी हो रही है दानियाल, यकीन कर। हम तो चले बारिश के मौसम में। हाय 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 क्या बात, हाँ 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 क्या मजे हैं रे बाबा। उड़ी बाबा, ये पानी खड़ा होना शुरू भी हो गया, ये देखो जी। ओए होए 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 क्या तेज तेज बारिश हो रही है। हाँ मोटरसाइकिल किधर है? कोई वाली तो धुल जाएगी यार। चल अरे बारिश तो होगी, मजा आएगा। 20 रुपये नहीं भाई 50 लगते ने देने दे। चला पहले ब्लॉग दे इंटरव्यू, पहले ब्लॉग दे इंटरव्यू करिए फिर उसके बाद ब्लॉग शुरू दसिए ना कि शीशे में आज दा चमके की टेंशन ना ले बस। तू चमका से मोटरसाइकिल चमके की दे तो ब्लॉग शुरू करते हैं। ब्लॉग आज भी तानिया ब्लॉग शुरू करता नहीं, ब्लॉग शुरू कर दिया। तो जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू ब्लॉग। क्या हाल चाल है तो आप लोग खड़े होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो यार जैसे भी आप लोग जो है ना ब्लॉग को सब्सक्राइब शेयर कमेंट लाइक कर लो जल्दी जल्दी से, क्योंकि आगे बहुत मजेदार लोग आने लगे हैं। दानिया पानी के अंदर ना सीट दूंगा, चुप करके पानी के अंदर आ जा। मैं नवे कपड़े पाए, नवे कपड़े मान लो फिलहाल हम लोग भाई बारिश में नहाएंगे। मजा आया ना बारिश में नहाने का? बारिश ठंडी है ना, क्या बात है भाईजान। सुबह इतनी तेज धूप थी कि एकदम से जो है बारिश में बैठा हुआ था, बारिश शुरू हो गई बारिश साहब। कैसी बात है, मगर बारिश में नहाने का मज़ा तो आपके भाई को पूरा आ रहा है। ठंडा ठंडा पानी है और आए आप लोग साथ लेके चलते हैं, आप लोग बारिश में नहाए मेरे साथ साथ। चलो चले अरे भाई इधर आ जा भाई ना था। हाय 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 पानी शुरू हो गया, जब पानी वजन खड़ा होना शुरू हो गया है। क्या मौसम है ये बारिश का, तुम आ जाओ बाहर। Skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi dop। बारिश की मौसम में क्या तो भाई हाँ चाहिए ना यार, पकौड़े खाने दिल करते हैं पकौड़े। तो यार बारिश में जो है बहुत तरह नहा लिया है, ठीक है जी। ये फिर नहीं आया, अब क्या कर सकते हैं, उसकी भाई मर्जी। अगर तो मैं जापान से आऊँ, मैं ही नहाता था इस बारिशों के अंदर। तो हम घर सकते हैं, घर जाके कपड़े चेंज करते हैं, फिर आपको बताते हैं जी ब्लॉग का मेन सीन क्या। यार ये आप लोग देख लो, ठीक है, सारा जो है ये खुश्क है, कि मैं आपको उसके आफ्टर इफेक्ट दिखाऊंगा। तो जी
आफ्टर सीन्स बताया था ना मैंने आपको कि ये बारिश इकट्ठी होती है, चेक कर लो। चलो जी 2000 years later. भजन माशाल्लाह जी आपका रेडी शेडी हो चुका है और बारिश जो है हमारी खत्म हो चुकी है जी भाई। मैं आपको दिखाता हूँ पानी बहुत ज़्यादा खड़ा हो चुका है हर बारी की तरह। ये देखो जी आप, ओए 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 ओए, इस बार तो बारिश हुई भी बहुत ज़्यादा थोड़ी है, पानी मगर बहुत ज़्यादा खड़ा हो चुका है। बस क्या कह सकते हैं, जहाँ पे सुबहान हो पानी तो भाई हो ही होगा। क्या हुआ भाई, देख ले जा रहा सन जा जरा हैं यार। आज का मैंने सीन कुछ बहुत ही मज़ेदार सोचा हुआ था व्लॉग बनाने का, मगर आप लोगों को बहुत मज़ा आना देने का, मगर सारा काम जो है बारिश ने हमारा ख़राब कर दिया है। तो इसकी वजह से जो है ना हमारा आज का सीन कैंसिल हो गया। तो मक्खियाँ हुई नहीं दे पूंड हुई हसन पूंड आ गई हसन साहब पूंड आ गई हैं। तुझे पूछने क्या कहना है? तो एनीवेज देखते हैं अब आगे क्या बनता है क्या नहीं बनता, वो आगे देखी जाती है। तो आप लोग कर लो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन के बटन कर लो क्लिक, आगे दोस्तों को कर दो शेयर और प्यार सा कमेंट लाजमी कर दो। ओए हाय यार, बहुत ज़्यादा थक गया हूँ यार, बहुत ज़्यादा थक गया हूँ। तो यार यहाँ पे हम करते हैं ब्लॉग को एंड। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और जल्दी से यार भाई के 2000 सब्सक्राइबर मुकम्मल करा दो। तो आपको ऐसा चाहिए, मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक अल्लाह हाफिज़।